A very nice morning to each and every student of class. First, dears, how are you all? I think all are fit and fine. Students, so now I'm here with the English course book, and you know well, now we have completed all the exercises of the English course book, volume 2. Poem is going on. My school bus, and yesterday all the textbook exercises were completed in book. Complete ho gaye the na book mein? Okay, but there was some question answer in let's try first. It was in remain. So today I'm here with the question answer of this chapter, looking at the picture. Students, so first of all, take out your book, notebook and pencils. And let's start to write the question answer, today's question answer of this poem. Describe the school bus in the picture. Means whatever school bus you are looking in this picture, you have to just describe about this. Second hai, why are the parents and children waving at each other in the picture? Second question hai ki jo parents and children hai, wo ek dusre ko waving kyun kar rahe hain? Theek hai? Waving kyun kar rahe hain is picture mein? देखिए यहाँ पे आपको स्कूल बस है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पेरेंट्स एंड चिल्ड्रेन जो हैं सीधे वो वेविंग कर रहे हैं, हैंड शो कर रहे हैं, ठीक है, जिसको आप बाय बोलते हो, ठीक है. जब आप हम जाते हैं, वेन एवर वी मूव टू एनी वेयर, सो वी जस्ट से वी यूज़ द वर्ड्स बाय आर, टेक केयर. तो ये ऐसा क्यों कर रहा है? ठीक है, यू हैव टू टेल आंसर ऑफ दिस. सो स्टूडेंट्स, लेट्स कम विद मी ऑन द बोर्ड. But before this, let me explain you about this word meaning, okay? Still we haven't revised about the word meaning. Let's learn meaning from the poem. Poem, यहाँ पर कुछ meaning है, चलिए हम इसको पहले revise कर लेते हैं, then we will do the question answer. First word you have bright. First word you have bright means shining. Bright means क्या होता है? Shining, चमकदार. Second आपका है ride. Riding करना means travel करना, journey करना जो होता है ना, उसको कहते हैं travel. Third you have follow, means do something you have been told to do. Follow means trends, as well as whenever you just come to school or you stay at your home, so you all follow some rules and regulations, because without getting or without following our rule and regulation, we cannot get success anywhere, hai na. To isliye kya hota hai, jo bhi rule regulation hote hain hame follow karni chahiye, theek hai. Hame usko kya karna chahiye, hame usko karna chahiye. क्लियर है? ओके. जो भी आपसे कहा गया है, जो भी आपको बताया गया है, दैट्स टू फॉलो. सेकेंड है रूल्स, थिंग्स दैट मस्ट आर मस्ट नॉट बी डन. रूल्स, रूल मींस कुछ ऐसी थिंग्स होती हैं, चीज़ें होती हैं, जैसे कि आपके ट्रैफिक रूल होती है, ठीक है, होम पे अगर स्टे हैं तो उसकी क्या रूल होती है, स्कूल में अगर आप आ रहे हैं तो उसकी क्या रूल्स होते हैं. मीन्स जो भी आपके डिफरेंट प्लेसेस के डिफरेंट रूल होते हैं, जो कि हमें मस्ट करना होता है, ओके, वी मस्ट do that one, and that is called rules. Clear hai? Next aapka hai obey. To do what you are told. Obey means aagya manna. Hindi meaning will be aagya manna, means baaton ko sunna. If your teacher is saying something to you, so you should listen. Or if your parents are there, they are suggesting and saying something about, you should also listen to that one, and then you follow. Theek hai? You may follow. That's called your obey. Theek hai? Aagya manna, follow karna. Yes, and after that question answer is there. So let's come with me. चलिए हम चलते हैं question number पे. Okay students, so now I'm here with the question answer. Let's start to see my school bus, class first chapter poem is this, and the page number we have page number 79. ठीक है, page number 79. Start to see. Let's try first. तो चलिए ध्यान से सब लोग देखिए, carefully देखिए. Start now. Question number first. Describe the school bus. See there. Describe the school bus in the picture. ठीक है, picture में जो भी school bus को describe किया गया है, उसकी जो picture दी गई है, उसको आपको describe करना है, बताना है कि वो कैसी है, क्या है उसमें, driving कौन कर रहा है, उसमें कितने headlights हैं. ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको बतानी है. तो start कर लेते हैं. Answer number. The school bus is yellow. स्कूल बस जो है वो कैसी है? येलो में है, इन कलर. येलो इन कलर, स्कूल बस जो है वो येलो कलर में है. ठीक है ना, पीले कलर में आप देख सकते हैं, है ना. यस. नेक्स्ट आपका है इट हैज़ टू हेडलाइट्स.
और इसको जो आप देखिए उसके सामने जो हेडलाइट्स हैं वो कितनी हेडलाइट्स हैं, येस देर आर गिवन दी टू हेडलाइट्स, ठीक है, वहाँ पे दो हेडलाइट्स जो हैं वो बिल्कुल फ्रंट पे आप देख सकते हैं वहाँ दिए गए हैं। अ ड्राइवर इज ड्राइविंग द स्कूल बस, और स्कूल बस को कौन ड्राइव कर रहा है, येस अ स्कूल अ ड्राइवर इज ड्राइविंग द स्कूल बस, एक ड्राइवर जो है वो स्कूल बस को ड्राइविंग कर रहा है, ठीक है। सो द स्कूल यू कैन सी बस बी एस बस, ओके इज एलो स्पेलिंग वाई डबल एल ओ डब्ल्यू, एलो विल बी इन कलर सी यू एल ओ यू आर कलर विल बी, इट हैज़ टू हेडलाइट्स मीन्स स्पेलिंग एच ई ए डी एल आई जी एस टी हेडलाइट्स, ओके। और ड्राइवर ड्राइवर स्पेलिंग डी आर आई वी ड्राइवर, इफ यू आर हैविंग द प्रॉब्लम सो यू कैन टेक यू बुक हेल्प इज ड्राइविंग स्पेलिंग देखिए डी आर आई वी आई एन जी ड्राइविंग द स्कूल बस, ये देखिए आपका बस है स्पेलिंग है बी यू एस बस, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पे देखिए क्वेश्चन नंबर टू, वाई आर दी पेरेंट्स एंड चिल्ड्रेन वेविंग एट ईच अदर इन द पिक्चर, मीन्स पेरेंट्स और चिल्ड्रेन जो हैं वो पिक्चर में एक दूसरे को वेव क्यों कर रहे हैं, ठीक है ना, वेविंग क्यों कर रहे हैं, तो आंसर आपका क्या होगा, आंसर इज दैट द पेरेंट्स ओके एंड द चिल्ड्रेन आर वेविंग ईच अदर बिकॉज, बिकॉज मीन्स क्योंकि पेरेंट्स और चिल्ड्रेन जो है एक दूसरे को वेविंग कर रहे हैं बिकॉज क्योंकि द चिल्ड्रेन आर गोइंग टू स्कूल, क्योंकि जो चिल्ड्रेन है वो कहाँ जा रहे हैं, चिल्ड्रेन जो है वो स्कूल में जा रहे हैं, ठीक है, वो स्कूल को जा रहे हैं, ठीक है। वेयर आर दे गोइंग, दे आर जस्ट गोइंग टू स्कूल, द पेरेंट्स एंड द चिल्ड्रेन आर वेविंग ईच अदर बिकॉज द चिल्ड्रेन आर गोइंग टू स्कूल। लेट मी टेल यू द स्पेलिंग ऑफ पेरेंट्स, पी ए आर ई एन ई एन टी एस पेरेंट्स, चिल्ड्रेन सी एच आई एल डी आर ई एन चिल्ड्रेन स्पेलिंग, वेविंग डब्ल्यू ए वी आई एन जी वेविंग स्पेलिंग, ओके ईच अदर आप देख सकते हैं ईच अदर आपके क्वेश्चन में है बिकॉज बी ई सी ए यू एस ई बिकॉज एंड द चिल्ड्रेन स्पेलिंग सी एच आई एल डी आर ई एन चिल्ड्रेन ओके आर गोइंग टू स्कूल। आई होप सो स्टूडेंट्स यू विल नॉट हैव प्रॉब्लम वाइल राइटिंग दिस क्वेश्चन आंसर, ओके। सो नाउ लेट्स स्टार्ट टू राइट अ नोट डाउन दिस क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर वेरी क्लियरली एंड आफ्टर क्लियरिंग, अब इसको क्लियर करने के बाद अपने स्कूल के व्हाट्सएप ग्रुप में आप अपने क्वेश्चन आंसर को सेंड करेंगे, ठीक है, और इसको लर्न भी कर लेंगे, बहुत ही ईजी क्वेश्चन आंसर है, इसको आप लर्न कर लेंगे। नाउ फाइनली वी हैव कम्प्लीटेड दी ऑल दी चैप्टर्स ऑफ दिस वॉल्यूम टू बुक एंड नाउ फ्रॉम द नेक्स्ट डे वी विल स्टार्ट द रिविजन, इसके बाद से अब हम लोग रिविजन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आप सब लोगों ने जो भी एक्सरसाइजेस कम्प्लीट नहीं किया है तो आप लोग एक्सरसाइजेस को कम्प्लीट कर लेंगे, ठीक है, एक्सरसाइजेस को कम्प्लीट कर लेंगे एंड अपनी बुक को कम्प्लीट कर लेंगे। और अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो जब हम लोग रिविज़न करेंगे सो ड्यूरिंग रिविज़न आप लोग उसको कम्प्लीट करते रहिएगा, ठीक है। एंड आई होप आप लोगों ने पोएम लर्न कर लिया होगा, माई स्कूल बस पोएम, ओके। स्टर्डे देर वॉज अबाउट द फोर लाइन, कल मैंने फोर लाइन आप लोगों को दिया था और आज जो आपकी रिमेनिंग पोएम है, रिमेनिंग जो पोएम की स्टेंजा है उसको आज आप लोग कंप्लीट कर लेंगे, आज उसको लर्न कर लेंगे, ठीक है। और जब हम लोग जूम क्लासेस लेंगे सो ड्यूरिंग दैट आई आस्क अबाउट एंड आई विल लिसन द पोएम्स बाई यू ऑल, ठीक है, मैं आप लोगों से पोएम लिसन करूँगी, सो बी रेडी फॉर दैट, कंप्लीट यू टुडेज वर्क स्टूडेंट्स। Now next day we'll do the revision. So till then, so now thank you. Have a warm day.